के कर देंगे हलवाई जी हुक्म से करवाओ पहले एंट्री वाले सारे कंट्रोल वीरों बेनती है वीरे सिर्फ 2 मिनट बाकी है उस तो बाद फिर 65 मिनट चलेंगे जे किसी की एंट्री रहती है तो जल्दी अपनी एंट्री जमा करवाओ अगर मामले में शायद बोले धन्यवाद है मामले सारा भी जिस तरह से धन्यवाद करते हैं हॉर्स पावर के मुकाबले होंगे उन्होंने मुकाबले फिर शुरू होंगे जिन्हें भी साढ़े वीर ग्राउंड च घूम रहे हैं वो सारे ला जाएंगे भावे कमेटी वाले भी जिन्हों का काम है वही होंगे या लैब वाले या फिर सारे जेडे वीर कैमरे वाले वही ग्राउंड च रहेंगे बाकी सारे वीर भी हकमत कमेटी है बाहर खड़ के मेला देखोगे ग्राउंड के अंत चक्र चंगा नहीं लगता ये मेरी हक उधर विशेष तौर पर धन्यवाद है भाई बब्बू पड़ैन सरसी पड़ैन भिंडर पड़ैन और नाल सारे बलवीर भाई ट्रेनिंग वाले उन्होंने धन्यवाद किए आ रहे हैं बब्बू वाले सरसी वाली भिंडर वाली पड़ैन तो फिर इसे तौर पर आया नाल बलवीर भाई होनी खेड़ी आया धन्यवाद है ट्रैक बना देंगे ट्रैक ट्रैक ट्रैक